अगर थोड़ा मेहनत करने से, थोड़ा कम सोने से, थोड़ा ज्यादा जगने से, थोड़ा सा स्ट्रगल करने से यदि मेरा परिवार चैन की जिंदगी जीता है ना मेरे दोस्त, इससे सस्ता सौदा इस दुनिया में कोई नहीं हो सकता। कोई नहीं हो सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। अगर थोड़ा मेहनत करने से, थोड़ा कम सोने से, थोड़ा ज्यादा जगने से, थोड़ा सा स्ट्रगल करने से यदि मेरा परिवार चैन की जिंदगी जीता है ना मेरे दोस्त, इससे सस्ता सौदा इस दुनिया में कोई नहीं हो सकता। कोई नहीं हो सकता, कुछ भी नहीं हो सकता।